Hi everyone and welcome to my YouTube channel English Tutorial. As you all know that English Tutorial पर आपको डेली वर्ड ऑफ द डे में एक बहुत ही ज़्यादा मिसप्रोनाउंस्ड इंग्लिश वर्ड की करेक्ट प्रोनाउंसिएशन मिलती है so that you can speak English correctly and confidently. So if you are interested, come on and subscribe my YouTube channel. Let's move towards today's word of the day. अगर आप ये कहना चाहते हैं कि मैं खांसी कर रहा हूँ तो आप उसे इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? आप क्या कहेंगे? आई एम कफिंग और आई एम कॉफिंग। अगर आप कहते हैं आई एम कफिंग तो आप बिल्कुल गलत कह रहे हैं, क्योंकि ये आई एम कफिंग नहीं होता, ये होता है आई एम कॉफिंग। आइए सीखते हैं कैसे। COUGH को हम कॉफ प्रोनाउंस करते हैं, ये कफ नहीं होता। OUGH यहाँ पर ऑफ का साउंड देगा, बिल्कुल ऐसे ही जैसे आप OFF को ऑफ पढ़ते हैं, आप COUGH में OUGH को भी ऑफ पढ़ेंगे और ये होगा कॉफ, कॉफ। बट वेन यू वॉन्ट टू टॉक अबाउट CUFF तो आप इसको कफ प्रोनाउंस करेंगे। If you really like the information, subscribe my YouTube channel so that you don't miss any important lesson. And please like, share and comment.